अस्सलाम वालेकुम। जो हमारा सब्जेक्ट है वो फिजियोलॉजी है और टॉपिक जो है वो हमारा है आज हार्ट साउंड ईसीजी बर्ड्स होगी, यानी कि बीपी ब्लड थोड़ा सा एक्सटेंसिव हो जाएगा लेक्चर, लेकिन आज हम ये सारा ब्लड सिस्टम है इसको हम माइंड अप कर देंगे। सबसे पहले आपके पास आ जाता है कि हार्ट साउंड्स क्या होते हैं। जब आप लोगों को आप स्टेथोस्कोप यूज़ करो तो उसमें आपको धप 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 सुनाई दे रहा होता है, वो आपके हार्ट साउंड्स होते हैं। ठीक है, सबसे पहले आप स्टेथोस्कोप यूज़ करते हो तो आपको सुनाई देते हैं आपके हार्ट साउंड्स। टू हार्ट साउंड्स होते हैं, एक होता है लव और एक होता है डब। लव को हम लोग कह देते हैं कि फर्स्ट आपका हार्ट साउंड है और सेकंड वाला को हम कह देते हैं कि डब जो है ये आपका सेकंड हार्ट साउंड है। ठीक है, अब जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ये आपको मिलेगी कभी, आपको तब मिलती है जब आपके एट्रियो वेंट्रिकल वॉल्व जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं, यानी कि जो एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व है जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में सारे पढ़ाए थे वो बंद हो जाते हैं, तो उसको हम लोग फर्स्ट साउंड तब हमें मिलती है। सेकेंड साउंड हमें कब तब मिलेगी, एक सॉफ्ट साउंड होती है। ठीक है, ये आपको मिलेगी तब जब आपका आयोटिक और पल्मोनरी वॉल्व जो होता है बंद होता है। ठीक है, आपके पास चार वॉल्व थे, मीट्रल, ट्राइकैप्सिड, पल्मोनरी और आयोटिक। ठीक है, आपके पास जो मीट्रल और ट्राइकैप्सिड वॉल्व होता है वो आपके एट्रियल वेंट्रिकल्स के बीच में राइट एंगल ब्रैकेट होते हैं, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। वो जब बंद होता है तो आपको फर्स्ट साउंड मिलेगा, और जब आपके पास आयोटिक और पल्मोनरी वॉल्व जो है वो बंद होगा तो आपको सेकंड साउंड मिलेगा। ठीक है, ये आपका हार्ट साउंड का एक टॉपिक था जो आपको ठीक है ठीक है। सेकंड वन, अब आपके पास आ जाते हैं ईसीजी। ईसीजी क्या होती है, जब भी किसी बंदे को मिडल ऑफ द चेस्ट में पेन आ रही होती है और वो पेन रेडिएट करके आपके लेफ्ट आर्म में या लेफ्ट जॉ में, लेफ्ट शोल्डर में, लेफ्ट हाथ के आर्म, फोर आर्म फिंगर्स की भी रेडिएट होती है, तो आप लोग को ऐसा लगता है कि जैसे कि उस बंदे को क्या हो रहा है, हार्ट अटैक हो रहा है या एंजाइना हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो आप सबसे पहले रिकमेंड करते हो जी ईसीजी कराओ। ठीक है, कोई भी डॉक्टर कुछ भी शुरू होगी ईसीजी जो होती है वो मेनली आपको बताती है आपके हार्ट की एक्टिविटीज, कि आपका जो हार्ट है वो क्या कर रहा है, एट्रिया वेंट्रिकल सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे, वॉल्व सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे, उसके लिए हम क्या सबसे पहले करेंगे ईसीजी। तो ईसीजी आपके पास होती है, आपके पास इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी कहते हैं आपके बेसिकली। ठीक है, और ये आपके पास हार्ट की एक्टिविटीज को मेजर करने के लिए या आपके हार्ट की एक्टिविटीज को देखने के लिए हम चेक करते हैं, ईसीजी करवाते हैं। अब ईसीजी क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी यानी कि वो क्या है कि जिसमें कोई शब्द है, पहले ईसीजी की एक मशीन होती है आपको भी पता है। ठीक है, और उसको वो हमारे पास यूज हो रही होती है इस चीज़ को देखा, एक ईसीजी की मशीन है, उसके पास 30 इलेक्ट्रोड्स होते हैं बॉडी के बाद जो है फीमेल के ऊपर या फीमेल जिसके ऊपर भी उस पर लगा देते हैं, एक हम लोग राइट आर्म पे लगा देते हैं, दो हम लोग एक लेफ्ट आर्म पे और एक लेफ्ट जो है आपकी जो लेग एरिया होता है उसके ऊपर लगा देते हैं। इसी तरह ईसीजी मशीन ऑन कर देते हैं। अब ईसीजी की वेव्स बनती हैं बिल्कुल ऐसी। ठीक है, तो वो किसके ऊपर बनेगी, ईसीजी पेपर के ऊपर एक ईसीजी ग्रिड होगा। ठीक है, जो कि क्या करेगा, एक लाइन ड्रॉ करता जाएगा इस टाइप की, जिसमें ये सारी लाइन ड्रॉ होगी, किसके ऊपर होगी, किसी भी नॉर्मल पेपर पे नहीं होगी, इसके लिए स्पेशल ईसीजी पेपर ही चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ये भी मेंशन किया है कि सबसे पहले ईसीजी क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी होती है, आपके हार्ट की एक्टिविटीज को क्या करती है, मेजर करती है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी ईसीजी मशीन होती है। ठीक है, जो कि आपके हार्ट की एक्टिविटी को आपको बता रही होती है, उसको पूरा रिकॉर्ड करती है। ईसीजी पेपर क्या होता है, जिसके ऊपर आपके हार्ट की एक्टिविटीज होती है वो पूरी नजर आती है आपको वेव्स की सूरत में। ये वेव्स, अब ये वेव्स क्या होती है वो भी बताती है। अब एक बात यहाँ पे मिस हुई है, वो ये है कि आपकी जो ईसीजी की लीड्स होती है वो 3 होती है। ठीक है, आपने एक राइट आर्म के ऊपर, एक लेफ्ट आर्म के ऊपर और एक लेफ्ट लेग के ऊपर, यानी कि अपनी जो लीड्स होती है ना, ये आपने इनको क्या करना था, प्लेस करना होता है। अब आप देखो कि अगर आपने एक राइट आर्म पे, एक लेफ्ट आर्म पे और एक लेफ्ट लेग के ऊपर यानी लीड्स को इलेक्ट्रोड्स होते हैं इनको आपने रख दिया है, ये अटैच कर दिया है, तो ये ट्रायंगल बनते हैं। इसको हम लोग और भी ट्रायंगल बनते हैं, यानी कि दोबारा और इस ट्रायंगल का यानी कि ये ट्रायंगल है, ये लास्ट में बननी चाहिए तभी आपका ईसीजी जो होती है मेजर करते हैं। ये है कि ईसीजी मेजर करने के लिए हम लोग क्या इलेक्ट्रोड्स किधर लगाएंगे। ठीक है, तो इलेक्ट्रोड्स आप राइट आर्म पे, लेफ्ट आर्म पे और लेफ्ट लेग पे लगाते हो, बीच में आपका ये ट्रायंगल लास्ट में बननी चाहिए तभी आपका ईसीजी जो है वो सही से मेजर हो। उसके बाद यहाँ तक ईसीजी क्लियर है। अब ईसीजी के अंदर आपका टाइम और एम्पलीट्यूड हमेशा आपने एक्स एक्सिस के ऊपर टाइम रखना होता है और वाई के ऊपर आपने एम्पलीट्यूड रखना है। ठीक है,
ये बात आपकी यहाँ पे खत्म हो जाती है। अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो क्या है, इसके अंदर वेव्स होती है ईसीजी में, ठीक है। PQRST वेव्स होती है, यू वेव भी होती है लेकिन वो ईसीजी के अंदर मेनली आपको नजर नहीं आती है। बेसिकली जो आपको वेव्स नजर आती है ईसीजी के ऊपर वो होती है PQRST वेव्स, ठीक है। सबसे पहले जो P वेव होती है ये पॉजिटिव वेव होती है, बिल्कुल छोटी सी आपको नजर आ रही है, छोटी वेव पॉजिटिव वेव है और ये आपको आपकी एट्रियम यानी कि आपकी एट्रियम की एक्टिविटी बताती है, ठीक है। फिर आ जाती है आपके पास QRST वेव, वो P वेव के फौरन बाद आएगी, ठीक है। ये आपके पास एक नेगेटिव वेव है और ये अब आपको आहिस्ता आहिस्ता वेंट्रिकल की एक्टिविटी बताना आपको शुरू करती है आपके। फिर यही वेव जो है ये आगे जाके एक्सटेंड हो जाएगी तो आपके पास आर वेव कहलाएगी और उसको हम लोग एक डबल वेव कहते हैं और ये एक पॉजिटिव वेव है, ठीक है। पॉजिटिव वेव है और ये भी आपको वेंट्रिकल की एक्टिविटी बताएगी। फिर जहाँ पे आर वेव खत्म होती है वहाँ पे एक्स वेव जो है आपकी वो स्टार्ट हो जाती है और ये आपके पास छोटी होती है, नेगेटिव वेव होती है और ये तीनों वेव जो है आपको तीनों वेव होती है ये वेंट्रिकल की एक्टिविटी बता रही है कि आपका जो वेंट्रिकल है वो क्या कर रहे हैं, क्या वो ब्लॉक तो नहीं है, क्या वो सही से आगे जो है वो ब्लड ट्रांसफर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, फीमेल या मेल। जो उसके बाद आ जाती है लास्ट में आपका टी वेव और टी वेव जो होती है फाइनल एक्टिविटी आपके वेंट्रिकल की बताती है और ये भी पॉजिटिव वेव है, ठीक है। अब इन वेव का फायदा क्या होता है, ये एक ईसीजी बनी हुई आपके सामने नॉर्मल नजर आ रही है जिसमें आपको टाइमर एम्पलीट्यूड नजर आ रहा है, नॉर्मल ईसीजी है। अगर इसके अंदर कोई भी मसला मसाइल आएगा तो आपको साफ पता चल जाएगा अगर टी वेव एक्सटेंड हुई भी है वो शॉर्ट हुई है, इसको मैंने एट्रियम में कोई ना कोई मसला है। QRST वेव अगर आपको ऐसी नजर नहीं आएगी तो समझो कि वेंट्रिकल की स्टार्टिंग में कोई मसला है और टी वेव अगर आपको ऐसी नजर नहीं आएगी तो समझो कि फाइनल एक्टिविटी और वेंट्रिकल में आपको कोई ना कोई मसला है। इसलिए हम लोग ईसीजी करवाते हैं। यूवी वो ईसीजी होती है करवाते हैं, हार्ट रेट करेगा नॉर्मल है, उसकी हार्ट की नॉर्मल है, उसकी एक्टिविटी सही नहीं है, उसको हार्ट अटैक आया है, ब्लड फ्लो सही से नहीं हो रहा, हाइपरट्रोफी हार्ट का साइज नहीं बढ़ गया, मसल का साइज नहीं बढ़ गया और CAD कोरोनरी आर्टरी डिजीज होती है जिसके अंदर आपके पास कोरोनरी आर्टरी जो ऑप्टिक होती है जो हार्ट से निकल रही होती है, बेसिकली उसके अंदर फैट की डिपोजिशन हो जाती है बहुत ज़्यादा और इस लोगों में वो भी जो जंक फूड खाते हैं उन लोगों के अंदर आहिस्ता आहिस्ता अगर आपका जो ब्लड फ्लो है वो क्या होता है सही से नहीं हो रहा था, रिड्यूस हो जाता है, हम लोग कोरोनरी आर्टरी डिजीज कहते हैं कि आपके पास ये आर्टरी होती है इसमें से ब्लड जो होता है वो बिल्कुल सीधा गुजरना होता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है फैट की डिपोजिशन हो जाती है जिसकी वजह से ब्लड सही से गुजर नहीं पाता, इसको हम लोग कहते हैं कोरोनरी आर्टरी डिजीज। इसलिए हम लोग इसलिए करते हैं कि बंदे को कोई हार्ट अटैक या हार्ट अटैक के सिंपल सिम्टम्स नजर आते हैं लेकिन कोई साइन सिम्टम्स अगर नजर आ रहे हैं तो ठीक है, कोई जनरल अटैक नजर आ रहा है, उसकी एक्टिविटी सही से नहीं, उसकी पल्स बहुत ओवर जा रही है या उसकी पल्स बहुत लो आ रही है तो हम लोग उसके लिए ईसीजी यूज करते हैं। यहाँ पे दो टॉपिक खत्म हो गए। थर्ड वन आपका स्टार्ट हो गया ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर क्या होता है, एक फोर्स होती है, ठीक है, एक फोर्स होती है आपके पास ब्लड प्रेशर की, वो आपके वेसल्स के ऊपर किस तरीके से एक्ट कर रही है उसको हम फॉर ब्लड प्रेशर, ठीक है। एक फोर्स है जो कि आपके वेसल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्ट कर रही है उसको कहते हैं आपका ब्लड प्रेशर, ठीक है। कि वेसल्स के ऊपर जो फोर्स है वो किस तरीके से एक्ट कर रही है, अब वेसल्स के ऊपर फोर्स किस चीज़ की आती है, अपने ब्लड की, कि ब्लड किस तरीके से वेसल्स के अंदर से पास आउट हो रहा है, तेज हो रहा है, कम हो रहा है, क्या फोर्स ज़्यादा जनरेट कर रहा है, इस चीज़ को क्या करेंगे ब्लड प्रेशर, ठीक है। दो तरह का होता है, सिस्टोलिक एंड डायसिस्टोलिक। पहले शुरू से ही आप लोगों को बात बताइए कि सिस्टोलिक क्या होता है जब आपके हार्ट कॉन्ट्रैक्शन कंडीशन में होता है, डायस्टोलिक जब वो रिलैक्सेशन कंडीशन में होता है। तो जब एक चीज़ कॉन्ट्रैक्ट करती है तो वो मैक्सिमम प्रेशर जनरेट करती है और जब एक चीज़ रिलैक्स होती है तो वो मिनिमम प्रेशर जनरेट करती है। इसलिए सिस्टोलिक के नीचे मैंने लिखा है मैक्सिमम प्रेशर और डायस्टोलिक के नीचे लिखा है मैंने मिनिमम प्रेशर, ठीक है। अब आपके पास सिस्टोलिक की वैल्यू क्या आ जाती है 120 mmHg मिलीमीटर मर्करी के अंदर, इसको हम हमेशा मेजर करते हैं। और डायस्टोलिक के नीचे मैंने 80 लिखा हुआ है, ये स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, ठीक है। कि थोड़ी थोड़ी चेंज हो जाती है, वेरी कर सकती है। आगे मैंने कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं कि ब्लड प्रेशर के रूप में आपको वेरी थोड़ा सा चेंज नजर आएगा, लेकिन जो एक स्टैंडर्ड वैल्यू आ गई है वो ये है कि 120 to 80। अब ये नहीं कि किसी का 110 आ गया तो उसका बिल्कुल ठीक नहीं है, या किसी का डायस्टोलिक जो 70 आ रहा है तब भी ठीक नहीं है, ऐसा नहीं होता, थोड़ा फ्लक्चुएशन आती रहती है, चेंजिंग आती रहती है, लेकिन बेसिक वैल्यू अगर आपके पास स्टैंडर्ड रहती है तो वो 125/80 है जो कि आपकी बीपी की नॉर्मल वैल्यू है। अब बीपी मेजर करने का तरीका क्या होता है, एक तो होता है सिंपल मेथड यदि आप फेस करते हो कि वो मेथड आपकी रिलायबल नहीं है क्योंकि आप लोगों को पता नहीं चलता कि सही से क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा, किसी को टच करके सिंपल और सिस्टोलिक उसमें सिर्फ मिलता है, आपको डायस्टोलिक नहीं मिलता। आपको बुक में मेंशन है इसमें मैंने बता दिया, लेकिन वो बिल्कुल भी रिलायबल मेथड नहीं है। हम लोग दो तरह से बीपी मेजर करते हैं आजकल, तो हर कोई डिजिटल ही कर रहे हैं, डिजिटल भी ठीक नहीं देता है, आपको मैनुअली वाला यूज़ करना चाहिए, ठीक है। जिसमें आप लोग क्या करते हैं, कफ जो होता है वो प्लेस कर देते हो अपने आँख के
ठीक है। और स्टेथोस्कोप जो है वो इस वाले एरिया ब्रेकियल आर्टरी के लेवल के ऊपर रख देते हो। फिर कफ को आप लोग फ्लेम्ड करना स्टार्ट जो होता है वो करते हो, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता उसको फ्लेम्ड करना, उसमें हवा भरना स्टार्ट करते हो। वो एक लेवल तक जो आपको पीपी मशीन पीपी यूनिट इसके ऊपर एक लेवल तक नजर आ रहा है, मरकरी का जो पारा है वो ऊपर जाई जा रहा है। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बिल्कुल ऊपर यानी कि चला जाता है और जितना कफ जो होता है वो आप अच्छे तरीके से यानी कि उसमें गैप हवा जो है वो भर जाती है और वो फूल पूरा भर जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता आप उसको डीफ्लेम करना स्टार्ट करते हो, ठीक है। और अब आप लोगों ने स्टेथोस्कोप यहाँ पे रखा हुआ है ब्रेकियल आर्टरी के ऊपर और कान पे लगाया हुआ है। और अब आप लोगों को जो पहले साउंड मिलेगी उसको हम लोग सिस्टोलिक कहते हैं, और जो दूसरी साउंड मिलेगी उसको हम लोग डायस्टोलिक कहते हैं कि वो वैल्यू का पारा आपने देखते रहना, वो किस कहाँ आपको पहले साउंड मिलेगी उसको आप वहाँ पे आपने उसकी मयरिंग देख लेनी है। जैसे 110 पे मिली है, आहिस्ता आहिस्ता और डीफ्लेम करेंगे आप उसको, तो आपको जो दूसरी साउंड मिलेगी आपने उसका पारा देख लेना वो किस वैल्यू के ऊपर है और वो आपका डायस्टोलिक आ जाएगा। एक बहुत कॉमन सी बात है, बहुत ज़्यादा कॉमन यूज़ होने वाला है, इसको मुश्किल बात नहीं है। आपने कफ जो है उसको अपने एल्बो के अराउंड जो है वो मान लेना और यहाँ पे आपने उसको जो ब्रेकियल आर्टरी उसके ऊपर आपने स्टेथोस्कोप रख लेना, ठीक है, अपने कानों में लगा लेना है। पहले आपने अच्छे तरीके से प्रेशर गैप जो है वो करनी है, एयर जो है वो फिलअप करनी है, मरकरी का पारा देखते रहना, आहिस्ता आहिस्ता डीप फ्लेमिंग के हवा जो है वो रिलीज करनी शुरू करनी है। जो पहले साउंड आएगी वो सिस्टोलिक होती है आपके पास, और जो सेकंड साउंड आएगी वो डायस्टोलिक, और उधर से देख के अपने वैल्यू जो है उसको लिख लेना। अब भी आपको कुछ कंडीशंस के अंदर वेरी करना है, जैसे कि मेल्स होते हैं उनका बीपी थोड़ा सा हाई होता है एज कम्पेयर टू फीमेल्स का थोड़ा कम होता है। जब आप सुबह सो के उठते हो तो आपका जो बीपी होता है वो लो होगा, जब आहिस्ता आहिस्ता आप रूटीन वर्क में आ जाएगा तो आपका बीपी नॉर्मल हो जाएगा। जब आप एक्सरसाइज करते हो तो आपका बीपी जाहिर है, आपकी पूरी बॉडी जो है वो एक फंक्शनिंग में आई हुई है, कॉन्ट्रैक्शन कंडीशन में आई हुई है, ब्लड फ्लो एकदम से बढ़ रहा है, कम हो रहा है, ठीक है, तो आपका बीपी जाहिर है रेज ही होगा। खाने के फौरन बाद आपका जो बीपी है वो एकदम से रेज हो जाता है, क्योंकि जब आप खाना खाते हो तो आपकी बॉडी में फौरन से क्या स्टार्ट हो जाती है, मेटाबॉलिज्म का रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है, तो फिर बीपी जो होता है वो एकदम से आपका बढ़ जाता है। ओवर बढ़ेगा नहीं लेकिन वैसे बढ़ जाएगा, एक नॉर्मल रेंज में बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा है पोस्चर की स्टैंडिंग पोजीशन के अंदर अगर आप रहते हो तो आपका बीपी आपको हाई मिलेगा। इसलिए जब भी आपने बीपी जो है वो चेक करना है किसी भी पेशेंट का तो आप उसको बिठा देते हो या लिटा के चेक कर सकते हो, ठीक है। आप उसको खड़े होकर बीपी चेक नहीं करना चाहिए क्योंकि वो ऑलरेडी आपको रेज ही मिलेगा, देर ज़्यादा नहीं आएगा। उसके बाद ओबीस लोग जो होते हैं, मोटे लोग, उनका बीपी आपको हमेशा हाई मिलता है, ठीक है। इसमें कोई मसला आपका यहाँ पे बीपी का जो टॉपिक है वो खत्म हो जाता है। ब्लड प्रेशर का लास्ट वन आपके पास आ जाती है पल्स एरिया, जो कि हम ले लेते हैं आपकी रेडियल आर्टरी से लेते हैं, ठीक है। आप लोग क्या करते हैं, पल्स क्या होते हैं कि आपका जो हार्ट है वो 1 मिनट में कितनी दफ़ा जो है वो धड़कता है उसको हम लोग पल्स कर देते हैं कि हार्ट बीट पर मिनट। आपके पास 60 to 80, इवन के कुछ लोगों में नॉर्मली 100 भी जाती है तो कोई इशू नहीं होता इतना। सिम्टम्स के ऊपर डिपेंड करता है कि किसी की हार्ट बीट अगर ज़्यादा हो गई है और वो खुद आपको कहें कि यार मुझे तो बहुत ठंडे पसीने आ रहे हैं, मेरे साथ तो ये हो रहा है वो हो रहा है, तो फिर आप लोग उसको देखोगे। अदरवाइज आपका 100 तक बीपी का लेवल वो आपकी जो पल्स रेट का लेवल है वो चला जाता है आराम से, कोई इतना मसला नहीं आता। पल्स क्या होती है, 1 मिनट में आपका हार्ट जो है वो कितनी दफ़ा धड़कता है, लेफ्ट वेंट्रिकल आपका कितनी को दफ़ा जो ब्लड है वो बाहर निकालता है, उसको हम लोग पल्स कर देते हैं, जो कि आप किधर से लेते हो, रेडियल पल्स अपने ये रिस्ट वाले एरिया से, ठीक है, कलाई वाले एरिया से लेते हैं। अब इसको 3 तरीके से लेते हैं, ठीक है। पहला मेथड क्या होता है, इसका जो आपकी बुक में फर्स्ट मेथड मेंशन है वो ये है कि 10 सेकंड तक आपने इसको यानी कि काउंट करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 करके मल्टीप्लाई बाय 6 से कर देना आपने, ठीक है। जितनी भी आपके पास पल्स आती है 10 सेकंड तक आपने घड़ी पर देखना है, 10 सेकंड कहीं पे भी टाइम देखना है, 10 सेकंड में जितनी भी आती है, फॉर एग्जाम्पल 10 आती है, 19 आती है, 15 आती है, उस जो भी वैल्यू आती है उसको मल्टीप्लाई कैसे कर देना है, 6 से। ये पहला मेथड है जो आपकी बुक में मेंशन है। सेकंड मेथड जो है वो ये है कि 30 सेकंड तक आपने काउंट करना है, 30 सेकंड के एक टाइमर लगा देना है, आपने स्टार्ट करना है 1 2 3 4, जब जितना भी वो 30 सेकंड तक आपका टाइमर चल रहा है, 30 सेकंड के अंदर जितनी भी आती है उनको आपने डबल कर देना है। फॉर एग्जाम्पल 30 सेकंड के अंदर आपके पास 40 पल्स आ गई है तो 40 + 40 कर लोगे तो आपके पास 80 निकल आएगा, ठीक है। ये मेथड है। अब लास्ट में मेथड आपके पास आ जाता है कि 15 सेकंड आपने ऐसी पल्स को काउंट करना है, कितनी 15 सेकंड तक उसको काउंट करना है, देखो कितनी आती है 15 सेकंड में, और फिर आपने उसको मल्टीप्लाई बाय 4 से कर देना। फॉर एग्जाम्पल 15 सेकंड आपने पल्स काउंट की और वो 25 और उसको मल्टीप्लाई बाय 4 से कर दो, समझ आइए, तो कितनी आ जाएगी, 4 0 का 0 और 4 2 का 8, यानी कि 80 आ गई।
समझ जाइए ये वाला मेथड ये है कि 10 सेकंड तक आपने पल्स को मेजर करना है, जितनी भी आ जाए उसे मल्टीप्लाई बाय 6 से कर देना है। 30 सेकंड तक आपने पल्स को गिनना है, जितनी भी आ जाए उसे डबल कर देना है। और लास्ट वन में 15 सेकंड तक पल्स को गिनना है और जितनी भी आ जाए उसे 4 से मल्टीप्लाई कर देना है। आज आपका सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो यहाँ पर हैंडअप हो जाता है। इंशाल्लाह कल से हम लोग हैमरेज स्टार्ट करेंगे।